अस्सलाम वालेकुम तमाम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तमाम व्यूवर्स, ये जान लीजिए कि ये डेल का सिस्टम है और इसके यूएसबी पोर्ट्स जो हैं वो वर्क नहीं कर रही। तो हम डायग्नोस करते चले जा रहे हैं कि हमारे पास जो इसकी यूएसबी के लिए कॉइल्स हैं वो इसकी ख़राब हैं। कैसे देखते हैं। ये जो कॉइल है, देखें जी, कॉइल को चेक करने का तरीकाकार क्या होता है कि मल्टीमीटर को अगर हम बी पर भी रखते हैं यानी तो कॉइल को दोनों पॉइंट से जब चेक हमने करना है तो उसको बीप देनी चाहिए। तो ये इस तरह से है, ये बीप दे रही मीन्स ये वाली साइड इसकी ओके है। वी आर गोइंग टू अनदर साइड। अब यहाँ पे बीप नहीं दे रही, मतलब इसकी दूसरी साइड जो है वो डैमेज हो चुकी है। तो कॉइल है इसलिए हम इसको जंपर कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने जो है ये इसको उतारा है, ठीक है जी। तो इन पॉइंट्स को अब हम जंपर करेंगे ताकि हमारी ये वर्किंग में आ जाए। एक पॉइंट हमने जंप कर लिया। जी पॉइंट्स हमने जंप कर लिए। जंप कर लिए, इन कॉइल्स को हमने जंपर कर लिया है। ये देखिए, ये आपस में कनेक्टेड है। ये सेंटर में कॉइल लगी वो बिल्कुल ठीक थी। इसके साथ जो एल का साइन होता है ये एल फॉर कॉइल है। अब हम दूसरी जगह पे जा रहे हैं। इसकी जो बैक एंड की पोर्ट्स हैं वो भी वर्किंग नहीं कर पा रही, तो उनको भी देखते हैं कि इसमें क्या इशू है। अब ये जो आपकी यूएसबी पोर्ट्स हैं इनकी कॉइल्स, ये देखें जी, ये बैक यूएसबी की जो कॉइल्स हैं वो ये हमारी लगी हुई हैं कॉइल्स, और वो बैक एंड पे भी दो कॉइल्स हैं। ये वाली, ये भी यूएसबी के लिए ही हैं जो कि इस यूएसबी पे कनेक्ट हो रही हैं। 4 कॉइल्स इनकी हैं, 2 इनकी हैं। और ये कॉइल्स बेसिकली लगी किस में होती है, टीएक्स और आरएक्स में। पॉजिटिव और नेगेटिव डायरेक्टली तौर पे आता है। नेगेटिव तो आपका पूरा ग्राउंड है, और जो पॉजिटिव है वो आपका डायरेक्टली 5 वोल्ट्स जो है वो आउट कर रहा है। तो डाटा कनेक्टिंग के लिए जो है ये टीएक्स और आरएक्स की कॉइल्स लगी होती हैं। कंप्लीट तौर पे डेड हैं। इनके 2 सिर्फ पॉइंट्स हैं। अगर हम कॉइल्स को लगा रहने दें और उनको जंप करें तो वो किस तरह से हम कर सकते हैं। ठीक है जी, इसको हम कट कर लेते हैं।
कट किया है। अब हम चेक करते हैं कि हमारी ये वाली कॉइल एक्टिव होगी कंप्लीट कि नहीं। एक साइड एक्टिव हो गई है, दूसरी साइड एक्टिव है। ये दूसरी कॉइल की पहली साइड एक्टिव है, ये डेड है। इसको भी जंप कर लेंगे। ले जी, ये वाली कॉइल भी हम जंपर कर चुके हैं। चले जी, ले जी, ये वही बोर्ड है। ठीक है जी, कंफर्म करने के लिए ये वो कॉइल्स एरिया जो हमने जंप किया हुआ है, तो इसको हम लगा लेते हैं। ले जी फाइनली, और ले सर, ये हमारा कीबोर्ड वर्किंग में आ गया और ये हमारा माउस भी जो है वर्किंग में आ गया। ले जी, ले जी, ठीक है जी। इस तरह के मज़ीद वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल्स पे बने रहिए।